गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आप सबके लिए लेकर के आया हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त हार्ड पंच वाला मिड बेस का बूफर, जो कि उन लोगों के लिए है जिनको एक पंच वाला सेटअप बनाना है, या फिर आपको जो है जो पार्टी स्पीकर होते हैं उस टाइप का सेटअप बनवानी है, जिसको कि आप अपने घर में जो छोटे मोटे फंक्शंस होते हैं उन पे बजा सको। तो अगर आपको उस टाइप का कोई सेटअप बनवानी है तो ये वाला बूफर आपके लिए बहुत ही सही रहने वाला है। तो गाइस, इसमें जो ख़ास है वो है गाइस इसका मैग्नेट। अभी 10 इंची के अंदर में इसमें जो मैग्नेट दिया गया है, ये वाला मैग्नेट जनरली जो सबवूफर आते हैं 10 इंची में उनमें यूज़ होते हैं, लेकिन कंपनी ने जो है उस साइज़ का मैग्नेट इसमें लगा दिया है। तो आज भी जो है डायरेक्ट मैं शुरू करता हूँ वीडियो। वैसे अनबॉक्सिंग पहले ही कर लिया था, क्योंकि बहुत पहले ही ये मेरे पास आ चुका था। तो चलिए देखते हैं क्या है क्या नहीं है, इसी के बारे में जो है वीडियो में बात करेंगे। और अगर आपको ये ख़रीदना है और आपको जो है डिस्काउंट के साथ ख़रीदना है तो वीडियो को लास्ट तक जो है आपको देखना पड़ेगा। तो गाइस, ये हमारा तो इसको रखते हैं साइड में। नीचे रखा हुआ है 8 इंची का कैबिनेट। तो गाइस, ये है हमारा स्पीकर बूफर। So guys, this happens to be Divine Audio 10 इंच मिड बेस बूफर। तो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो इसका लुक्स। तो आपको जो है इस टाइप का एक ओवरऑल लुक मिल जाता है। तो अभी बात करते हैं इसके बारे में। तो गाइस, ये एक 10 इंची का मिड बेस बूफर है, जो कि आपका मिड और बेस दोनों निकालेगा, आपको पता ही होगा। तो इसमें जो है आपको गाइस ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा हार्ड कोन मिलता है, और सामने की तरफ आपको जो है कोन के मतलब कि इसी कलर में जो है आपको डस्ट कैप मिल जाता है। और अगर हम डस्ट कैप की फिटिंग की बात करें तो आप खुद ही देख सकते हो, बहुत अच्छे से जो है इसको सील किया गया है। साइड में से कोई कहीं से भी आपको जो है ग्लू लीक करता हुआ नज़र नहीं आएगा। तो फिट एंड फिनिश में जो है सही काम किया गया है कंपनी की तरफ से। और इसमें जो है आपको फोम की सराउंडिंग मिलती है। ये गाइस पंच वाला है, इसीलिए जो है आपको इसमें जो ये फोम है ये छोटा मिलता है। अगर ये सब बूफर होता तो इसका जो फोम है पूरा यहाँ तक आता, यहाँ से लेकर यहाँ तक। और इसकी जो सराउंडिंग में भी जो है फोम का यूज़ किया गया है, ये आप देख सकते हो। इधर से भी और इधर से भी आप देख सकते हो, कोई आपको गैप देखने को नहीं मिलता है। तो सही है गाइस, कोई दिक्कत नहीं। और इसमें आपको 1 2 3 4 5 6 स्क्रू लगाना पड़ेगा। अभी थोड़ा बहुत स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं। तो सबसे पहले गाइस, ये 4 ओम का बूफर है, और अगर इसकी जो है फ्रीक्वेंसी रिस्पांस की अगर मैं बात करूं तो वो स्टार्ट होता है पंच से, और वो जो है हाई मिड तक जाता है, यानी कि 55 हर्ट्ज़ से लेकर के 1000 हर्ट्ज़ तक जो है ये जाता है। तो जो है आपका जो पूरा पंच का फ्रीक्वेंसी रहता है उसको ये पूरा कवर कर लेता है। तो आपको जो है बहुत अच्छा एक बेस मिलने वाला है, पंची बेस। तो गाइस, अभी जो है मैं आपको ये जो मैग्नेट है इसका साइज़ बता देता हूँ। तो गाइस, ये जो मैग्नेट है ये 5.5 इंची का मैग्नेट लगा हुआ है इसमें। तो आप जो है गूगल पे जाके इसको mm में कन्वर्ट करा के देख सकते हो।
अभी अगर इसकी मैं वाटेज की बात करूं तो गाइस ये 150 वाट का है। तो आप जो है इसको 200 या 210 वाट के एम्पलीफायर पे भी जो है आराम से चला सकते हो। कोई भी जो है आपको बूफर में दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। अभी अगर मैं इसकी जो SPL है वो अगर मैं उसकी अगर बात करें तो गाइस यहाँ पे जो है आपको 92 dB का जो है SPL देखने को मिलता है। अभी अगर मैं गाइस इसमें वॉइस कॉइल की बात करूं तो आपको जो है इसमें 1.5 इंची का जो है बड़ा वॉइस कॉइल मिल जाता है, जो अगेन एक बहुत ही अच्छी बात है। और आप इसकी चेसी के डिज़ाइन देख सकते हो, तो इसमें जो है कुछ अलग डिज़ाइन दिया गया है और ये आपको मेटल चेसी देखने को मिलता है। और अभी कनेक्टर की बात करें तो इस टाइप का जो है आपको कनेक्टर मिलता है, तो ये थोड़ा सा ठीक हो सकता था, खैर कोई बात नहीं। अभी अगर मैं इसकी जो स्पाइडर है गाइस वो भी जो है आपको यहाँ पे सॉफ्ट स्पाइडर देखने को मिलता है, जो कि पंच के लिए अच्छा रहता है। ये आप कोन का मूवमेंट देख सकते हो। सो गाइस यहाँ पे जो है मैंने एम्पलीफायर के साथ कनेक्शन कर लिया है। आप जो है हेडफोन लगा लीजिए। ঠিক আছে, বুঝতে পারছি। तो गाइस ये था इसका एक ख़तरनाक वाला साउंड टेस्ट। वैसे गाइस ये अभी फुल पावर पे नहीं बज रहा था, अपने फुल पावर पे नहीं बज रहा था, क्योंकि इसको चलाने के लिए इतना हैवी एम्पलीफायर अभी अवेलेबल नहीं है मेरे पास। तो गाइस अभी जो है मेन चीज़ कि इसका प्राइस क्या है, तो गाइस आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा फ्लिपकार्ट का। तो अगर आप वहां से इसको बाई करते हो तो आपको जो है ये वाला पंची बूफर जो है आपको 1400 में मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी जाओ बाई कर लो। और जिन लोगों को बाई नहीं करना है सब्सक्राइब कर लो। और मैं चलता हूँ, मिलता हूँ आपसे किसी ऐसे ही और ख़तरनाक वाले प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।